नमस्ते। आप सबको मेरा सादर प्रणाम। हिंदी में बोलिए। आज हम जानवरों के नाम और उसके प्रयोग से वाक्यों उसके बारे में देखने वाले हैं। हिंदी स्पीकिंग स्किल। टुडे वी आर गोइंग टू सी नेम्स ऑफ एनिमल्स एंड इट्स यूजेस एंड सेंटेंसेस अबाउट द एनिमल्स। चलो शुरू करें। पालतू जानवर, पालतू जानवर, डोमेस्टिक एनिमल्स। पालतू जानवर, डोमेस्टिक एनिमल्स। गाय, गाय, काऊ। गाय दूध देती हैं, गाय दूध देती हैं। काऊ गिव्स अस मिल्क। कुत्ता, कुत्ता, डॉग। कुत्ता घर की रखवाली करता है, कुत्ता घर की रखवाली करता है। डॉग प्रोटेक्ट्स आवर हाउस। बकरी, बकरी, गोट। बकरी दूध देती हैं, बकरी दूध देती हैं। गोट गिव्स अस मिल्क। भेड़, भेड़, शीप। भेड़ से ऊन निकाला जाता है, भेड़ से ऊन निकाला जाता है। ऊल इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम शीप। भैंस, भैंस, बफेलो। भैंस हमें दूध देती हैं, भैंस हमें दूध देती हैं। बफेलो गिव्स अस मिल्क। गधा, गधा, डोंकी। गधा माल ढोता है, गधा माल ढोता है। डोंकी कैरीज गुड्स। बैल, बैल, बुल ऑक्स। बैल बुल ऑक्स। बैल गाड़ी खींचता है, बैल गाड़ी खींचता है। ऑक्स पुल्स द कार्ट। बिल्ली, बिल्ली, कैट। बिल्ली चूहों को पकड़ती है, बिल्ली चूहों को पकड़ती है। कैट कैचेस माइस। घोड़ा, घोड़ा, हॉर्स। आदमी घोड़े पर सवार करता है, आदमी घोड़े पर सवार करता है। मैन राइड्स ऑन ए हॉर्स। खरगोश, खरगोश, रैबिट। खरगोश अकेले रहना पसंद नहीं करते, खरगोश अकेले रहना पसंद नहीं करते। रैबिट डू नॉट लाइक टू लिव अलोन। जंगली जानवर, पहले हम पालतू जानवर देख रहे थे। वी आर सीइंग द डोमेस्टिक एनिमल्स, नाउ इट्स वाइल्ड एनिमल्स। जंगली जानवर, वाइल्ड एनिमल्स। शेर, शेर, लायन। शेर जंगल का राजा है, शेर जंगल का राजा है। लायन इज द किंग ऑफ द फॉरेस्ट। बाघ, बाघ, टाइगर। बाघ एक क्रूर जानवर है, बाघ एक क्रूर जानवर है। टाइगर इज अ फेरोशियस एनिमल। हाथी, हाथी, एलिफेंट्स। हाथी सबसे मजबूत जानवर है, हाथी सबसे मजबूत जानवर है। एलिफेंट इज द स्ट्रॉन्गेस्ट एनिमल। बंदर, बंदर, मंकी। बंदरों को केला खाना पसंद है, बंदरों को केला खाना पसंद है। मंकीज लाइक टू ईट बनानास। हिरन, हिरन, डीर। हिरन तेज दौड़ता है, हिरन तेज दौड़ता है। डीर रन्स फास्ट। ऊंट, ऊंट, कैमल। ऊंट रेगिस्तान में पाया जाता है, ऊंट रेगिस्तान में पाया जाता है। कैमल्स आर फाउंड इन डेजर्ट्स।
जिराफ, जिराफ को हिंदी में भी जिराफ ही कहा जाता है। जिराफ, जिराफ लंबी गर्दन वाला सबसे लंबा जानवर है। जिराफ लंबी गर्दन वाला सबसे लंबा जानवर है। जिराफ इज द टॉलेस्ट एनिमल विद अ लॉन्ग नेक। लोमड़ी, लोमड़ी फॉक्स, लोमड़ी जंगल में रहता है। लोमड़ी जंगल में रहता है। फॉक्स लिव्स इन फॉरेस्ट। अभी मैं आपको एक कहानी बताने वाली हूँ। एक समय की बात है, जंगल में एक हाथी रहता था। हाथी को बहुत भूख लग रहा था। उसने पेड़ के ऊपर फल को देखा और उस फल को खाने चाहा। तो उसने उस समय बंदर को भी देखा वहाँ। तो हाथी बंदर को देखते हुए पूछा, बंदर क्या तुम मेरी मदद करोगे? तो बंदर ने कहा हाथी को देखकर, तुम तो बहुत बड़े जानवर हो, तुम तो बहुत मजबूत जानवर हो, बताओ मैं तुम्हारी क्या मदद करूं? हाथी ने कहा कि जो जो बहुत पेड़ के ऊपर में फल हैं, मुझे उसे उठा कर देना, मैं बहुत भूख में हूँ। तो बंदर ने कहा ज़रूर, मैं आपको फल निकाल कर देता हूँ, मगर एक शर्त पर। तो हाथी ने कहा क्या शर्त है बताओ? तो बंदर ने कहा कि मैं तुम्हें फल निकाल कर देता हूँ, तोड़ कर देता हूँ, तुम मुझे अपनी पीठ पर बिठाकर सैर करोगे? तो हाथी ने कहा अवश्य करूँगा, मुझे पहले फल निकाल कर तो दे दो, फल तोड़ कर तो दे दो। तो बंदर ने पेड़ के ऊपर से बहुत सारे फल तोड़कर हाथी को दिए। हाथी पेट भरकर फल खाया। फिर हाथी अपने बंदर को अपनी पीठ पर बिठाकर सैर करने लगे। वो बंदर और हाथी दोनों दोस्त बन गए और जंगल में सैर कर रहे थे। So I'd like to explain the story in English also. So once in a forest there was an elephant. It was very hungry, and when it saw the fruits on the top of the tree, and it saw the monkey, the elephant seeing the monkey asked help from him. The monkey asked, "You are the strongest animal, and what can I help for you?" The elephant said that the fruits are very top of the tree. So will you get the fruits for me? I am hungry now. So the monkey had a condition that, yes, I will get the fruits for you, but you have to take me around on your back and go around the forest. And the elephant also accepted for this. And the monkey gave all the fruits, plucked all the fruits from the tree and gave it to the elephant, and the elephant filled its stomach, filled its hunger, and it made the monkey to sit on his back, and they roamed the forest and they became friends also. So this is the story. तो इसके साथ आज का हमारा हिंदी का वर्ग समाप्त हो गया। धन्यवाद।